अब सिर्फ नहीं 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 नहीं। ये डॉक्टर प्रिस्क्राइब्ड है, बहुत अच्छा, तुम्हारी खांसी दूर हो जाएगी। नहीं सर, मुझे इसका टेस्ट नहीं पसंद, मैं ही नहीं पीऊंगी। पियो। नहीं सर, मुझे नहीं पीना। तो तुम्हारे आगे के दांत टेढ़े हैं क्या? नहीं तो दिखाओ। हाँ। सर। गुड गर्ल। सर आप इस आदमी को जानते हो? हाँ, इसे मैंने ही तुम्हारे पीछे भेजा था तुम्हारी सिक्योरिटी के लिए। ये तुम्हारा बॉडीगार्ड है। एक सेकेंड सर, मेरी सिक्योरिटी, मेरा बॉडीगार्ड, मुझे कब से इन सब चीजों की जरूरत पड़ने लगी? वो क्या है कि हमारे कुछ राइवल्स हमारी कंपनी का डेटा चुराना चाहते हैं और इसके लिए वो हमारे कुछ एम्प्लॉयज को हरास भी कर रहे हैं। इसलिए मैंने कुछ एम्प्लॉयज के लिए सिक्योरिटी अपॉइंट कर दी। इनफैक्ट तुम्हें कॉलेज लाने ले जाने के लिए मैंने कार भी अरेंज की है। नहीं सर, इन सब चीजों की कोई जरूरत नहीं है। जरूरत है। देखो, मैं नहीं चाहता कि तुम्हारे एग्जाम्स, पढ़ाई में कोई भी डिस्टर्बेंस हो। आई वॉन्ट यू टू स्कोर गुड। पक्का प्रॉमिस है, मैं बहुत अच्छे मार्क्स लाऊंगी। तभी तो आप मुझे मेरा सरप्राइज दोगे ना? यस। ठीक तो? सर आई एम फाइन। क्या खाक फाइन? मैं देख रहा हूँ 2 दिन से तुम बहुत खांस रही हो। रुको 1 मिनट। सर इसकी कोई जरूरत नहीं है, मैं ठीक हूँ। जरूरत है। अब सिर्फ नहीं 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 नहीं। ये डॉक्टर प्रिस्क्राइब्ड है, बहुत अच्छा, तुम्हारी खांसी दूर हो जाएगी। नहीं सर, मुझे इसका टेस्ट नहीं पसंद, मैं ही नहीं पीऊंगी। पियो। नहीं सर, मुझे नहीं पीना। तो तुम्हारे आगे के दांत टेढ़े हैं क्या? नहीं तो दिखाओ। हाँ। सर। गुड गर्ल। तुम्हारी गाड़ी भी आ गई। घर पे पापा मम्मी परेशान हो रहे होंगे, बहुत लेट हो गया ना। चलो घर जाओ। तुम भी अनु के साथ जाओ और इसे कहीं अकेला मत छोड़ना। ओके सर। गो। सजदे में तेरे हर पल है मेरा फलक, मेरी सांसों का ये सफर बस है तुमसे तुम तक, तुमसे तुम तक। आर्यवर्धन की बर्बादी का रास्ता अनु से होकर ही गुजरता है। हाँ ठीक है। आर्यवर्धन ने अनु और उसकी फैमिली के आसपास बॉडीगार्ड्स लगवा दिए, तुम्हें पता है? नहीं। यही तो प्रॉब्लम है नील। मैंने तुम्हें आर्यवर्धन के ऑफिस में प्लांट किया था ताकि तुम उसके नेक्स्ट मूव के बारे में पता लगाओ, लेकिन ना तुम मेरे प्लान के मुताबिक चल ही नहीं पा रहे हो, पीछे छूटते जा रहे हो। मैं कोशिश कर रहा हूँ। जिन कोशिशों के नतीजे ना निकले उनकी दलीलें मत दिया करो, समझ रहे हो? वरना इंसान लूजर कहलाया जाता है और लूजर की कोई जगह नहीं है मेरी टीम में। आई एम सॉरी। ऐसा कोई काम मत करो नील जिससे तुम्हें सॉरी कहना पड़े। डू यू अंडरस्टैंड? आगे से अब जो भी करना है मैं ही करूंगा। क्या करने वाले हैं आप? तुम्हारे भविष्य की तैयारी। मतलब? इतनी जल्दी क्या है, समय आने पर बताऊंगा। बस इतना समझ लो कि बहुत जल्द तुम्हें घोड़ी पे बिठाऊंगा।